कित्थों आए हो? इत्थों लोकल ही नंबर जाने चो। ठीक है, की प्रॉब्लम सी तुहानू? मैम खांसी की तकलीफ सी काफ़ी साल तो। किन्ने साल काफ़ी तो दवाइयां लईयां। किन्ने साल तो मतलब एक कोई ट्राई पता नहीं हैगा, मतलब टाइम नहीं दस सकदी। इन्हां ठीक करी नूं होई। हाँ इन्हां नूं मेरे कोल आउण तो पहला ही 6-8 महीने तो कंटिन्यूसली खांसी सी, क्रॉनिक कफ की प्रॉब्लम सी और लुधियाना के मल्टीपल डॉक्टर्स नूं दिखा चुके सी। बाकी एक खुद दस देंगे कि मल्टीपल डॉक्टर्स नूं दिखा रहे सीगे, कितों भी इन्हां दी रिपोर्ट्स तां चलो ठीक है पॉजिटिव नैगेटिव ही आ रही सी सारियां, बट इन्हां दी खांसी ठीक नहीं हो रही सी। बाकी इन्हां दे बेटे खुद दसणगे तुहानूं कि की एक्सपीरियंस रहा है। हाँ जी मैं मैडम को लाने तो पहला मैडम तो फिर कह रहे कि 8-9 महीने पहला नहीं खांसी है, पर मेरे मम्मा भी किन्ने साल तो प्रॉब्लम सी कफ की। मैं दस नहीं सकता किन्ने डॉक्टर्स को दिखा चुका सीगा कि कभी उन्होंने खांसी कोई डॉक्टर नहीं छड्डिया सी।